लौंडों के कॉम्पिटिटर होते हैं उनका दोस्त दुश्मन, पर इनका कॉम्पिटिटर तो इनका बाप है। देखो सच सच बताना, तुम्हें क्रोम की याद ना आ रही है? उधर भी तो यही होता है, बस इंग्लिश में। ए मेरी माँ जी। माँ का लाडला तो ठीक है, पर बाप का तो निवाला ना छीन। अरे आंटी जी तो ऐसे कूद रही जैसे, खैर छोड़ो, संस्कार देखो। बस इसके बाद कोई तेल चटाई लेके जाना चाहे तो जा सकता है, बस लाइक सब्सक्राइब दबा जाए।